मम्मी मोबाइल को उधर करो, मुझे नींद नहीं लग रहा है। अरे ठीक है चिंटू, मैं मोबाइल को इधर करके देखती हूँ। अरे वाह, अब मैं भी मोबाइल में वीडियो देखता हूँ। अरे ये क्या, चिंटू इतना जल्दी सो गया? अरे मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है। लग रहा है कि चिंटू सोया नहीं है। अभी मैं इसको सबक सिखाती हूँ। अरे सॉरी मम्मी, मुझसे गलती हो गई। चुप कर चिंटू, और फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को लाइक कर दो।